दोस्तों आज हम फिर नया फ्री टू एयर बॉक्स लेके आया है जिसका हम करेंगे अनबॉक्सिंग, जिसका नाम है MIEG210। तो वो HD बॉक्स है, इसका हम फुल अनबॉक्सिंग करेंगे। लेकिन इससे पहले हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन है। तो दोस्तों ये फुल HD बॉक्स है, इसमें आपको वाईफाई, यूट्यूब, फिर 8 APSK, फिर IPTV, मोबाइल चार्जर सब कुछ मिल जाता है। और इसका जो फंक्शन है वो थोड़ी डिटेल दी गई है। और आप साइड में देखेंगे तो इसका जो मेन फीचर है वो आपको यहाँ पे नज़र में आ जाएगा। फुल्ली कंप्लीट विथ DVB-S2 है, फिर डिजिटल टीवी, रिसेप्शन स्टैंडर्ड है, सपोर्ट HD TV, ये सारी की सारी बातें यहाँ पे लिखी गई है। और इसमें 2 USB मिल जाते हैं और भी बहुत कुछ इस बॉक्स में आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे इसका मेन फीचर लिखा गया है और अब फ्रंट पैनल में इसमें क्या क्या आता है इसके बारे में डिटेल दी गई है। और यहाँ पे लिखा गया है हाई डेफिनेशन डिजिटल सैटेलाइट रिसीवर फ्री टू एयर MPG-4 ओपन द डिजिटल वर्ल्ड। तो दोस्तों इसमें क्या क्या साथ में मिलता है इसकी डिटेल भी यहाँ पे आपको दी गई है। तो दोस्तों हम कर लेते हैं बॉक्स को फटाफट ओपन। तो दोस्तों बॉक्स को ओपन करेंगे तो हमें एक मिल जाता है 12 वोल्ट का एडेप्टर, थोड़ा बड़ा मिलता है, और 1.5 एम्पियर का ये एडेप्टर मिलता है। और इसमें नीचे लिखा है मेड इन इंडिया, तो ये इंडिया में बनता है, दिल्ली में इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है। फिर आपको साथ में मिल जाता है एक MPG-4 का रिमोट, जैसे सॉलिड में आता है ऐसा ही एक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का रिमोट मिल जाता है दोस्तों। और साथ में आपको मिलता है ऑडियो वीडियो लीड पिन, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का केबल है। और लास्ट में आपको मिलेगा सेट टॉप बॉक्स। तो हम कर लेते हैं बॉक्स को ओपन। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है इसका मॉडल नंबर WG210। इसमें कुछ बेसिक बटन दिए हुए हैं और इसमें पावर ऑन ऑफ का है। फिर एक USB पोर्ट आगे दिया गया है जिसमें आप USB से अपना कोई भी फाइल देख सकते हैं एंड वाईफाई डोंगल से आप डायरेक्टली इसमें इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे तो बहुत ही छोटा बॉक्स है और बॉडी बहुत ही मजबूत है, मेटल बॉडी का ये बॉक्स है। फिर आप पीछे देखेंगे तो LNB इन, फिर दूसरा USB यहाँ पे दिया गया है, यानी कि आपको 2 USB मिलता है, एक फ्रंट पैनल और एक दूसरी बैक पैनल में। फिर आपको HDMI आउट का पोर्ट मिल जाएगा। फिर खास बात इसमें SPD का पोर्ट भी मिल जाता है और ऑडियो वीडियो का मिलता है, और 12 वोल्ट DC से वो चलता है। तो ऐसे तो बहुत ही कॉम्पैक्ट बॉक्स है, छोटा है लेकिन बहुत ही अच्छा बॉक्स है। और इसमें कुछ सिस्टम बहुत ही अच्छे मिलते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता, लेकिन इसमें HD चैनल भी चल जाते हैं। तो ये खास बॉक्स की बात है। तो हम कर लेते हैं इसको अब टीवी में कनेक्ट और देखते हैं कि इसका मेनू किस प्रकार का, इसका सॉफ्टवेयर कैसा है। तो दोस्तों हमने टीवी में ये बॉक्स कनेक्ट कर लेता है, हम इसका मेनू देख लेते हैं इसका मेनू किस प्रकार का है। तो हम मेनू प्रेस करेंगे तो आपको इसमें सबसे पहले इंस्टॉलेशन सेटअप मिल जाएगा, जिसमें आपको एंटीना सेटअप, मोटर सेटअप, सैटेलाइट लिस्ट एंड TP लिस्ट मिलेगा। फिर आप नीचे करेंगे तो इसमें यूटिलिटी मिलेगी, वो मैं आपको बाद में दूंगा इसका इन्फॉर्मेशन। फिर आप देखेंगे तो सबसे पहले चैनल एडिट है, इसमें चैनल का जो पूरा फंक्शन दिया गया है, TV चैनल, रेडियो चैनल डिलीट करने के लिए फीचर है। फिर सिस्टम सेटिंग, इसमें आपको लैंग्वेज मिल जाता है। फिर AV सेटिंग, पेरेंटल लॉक, OSD, कलर सेटिंग। फिर नेटवर्क सेटिंग में आप जाएंगे तो इसमें आपको 3G डोंगल से भी नेट कनेक्ट कर सकते हैं और वाईफाई डोंगल से भी कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी सिस्टम है इसमें। फिर आपको नॉर्मली टाइमर का सेटिंग मिल जाएगा। फिर इंस्टॉलेशन में आपको मिलेगा एंटीना सेटअप, मोटर सेटअप एंड सैटेलाइट लिस्ट, एंड लास्ट में मिलेगा TP लिस्ट। तो दोस्तों इसके सिस्टम सेटिंग में आप जाएंगे तो इसमें आपको वर्जन मिलेगा V1.6.3.4। तो बहुत ही अच्छा है। और इसका जो चिप है, बायोस चिप है, वो 6605 है, इसका एक्सेस कंट्रोल का कोड है। इसमें जो सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, वो सब इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दी गई है और बहुत ही लेटेस्ट है, 15/1/2018 का ये सॉफ्टवेयर है। फिर आपको फैक्ट्री रीसेट मिल जाएगा, सॉफ्टवेयर आप इसमें अपग्रेड कर सकते हो। तो ये सिस्टम भी आपको यहाँ पे मिल जाती है। इधर मिल जाता है IPTV मिल जाता है, इसमें हॉटस्टार भी चल जाता है। और ख़ास बात यह है कि इसमें आप कोड डालेंगे 6605 डालेंगे तो इसका एक्सेस कंट्रोल ओपन होगा और इसमें आपको और बहुत
सिस्टम मिल जाएगी। और इसमें एक बात खास है कि आप इसमें HD चैनल भी चला सकते हैं। फिर आपको लास्ट में USB का मिलेगा, जिसमें आप वीडियो प्ले कर सकते हो, म्यूजिक सुन सकते हो, पिक्चर देख सकते हो। ये सारी सिस्टम इस बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों ये बॉक्स इतना महंगा भी नहीं है, आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये बॉक्स अच्छा है और इसका बॉडी भी अच्छा है। तो अगर आपको पसंद है तो ये बॉक्स ले सकते हो। दोस्तों आशा करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें, और चैनल के नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।